हम और डुगू जा रहे हैं मेडिकल शॉप। डुगू का तबीयत खराब हो चुका है और सर्दी खांसी और इसकी दवाई के लिए जा रहे हैं। हमारे साथ चल रहे हैं शिवम, ये बाइक पर बैठ के जाएगी घूमने। अरे डुगू दवाई लेके आ गई, पकड़िए इसको। ये मस्त लगने लग रहा है तेरी। डुगू दवाई ले ली, दवाई से खाते हैं रे। इसका तबीयत खराब था, अभी दवाई लेके आए हैं। और देखिए चॉकलेट खिला है, चॉकलेट खा रही है। ये जा रही है लेकिन दीदी के चॉकलेट छीनने के लिए, ये खा रही है। इतना चॉकलेट नहीं खाएगी। डुगू अब तुम दवाई पिएगी और तुम रोएगी अभी। डुगू दवाई पिएगी तुम। डुगू की मम्मी, डुगू दवाई पिएगी तुम। डुगू अरे बदमाश लड़की। अब ढक्कन खुल गया, अब तुम दवाई पिएगी।